तो आज हम लोगों ने बनाया है टेंट और यहाँ पे हमने आग जला रखी है। तो आज है मेरी बहन का बर्थडे गप्पू। तो हम बस अब हम बना रहे हैं। हमने इसे डेकोरेट करा है यहाँ बहुत सारे उससे, और अभी हम बॉनफायर कर रहे हैं। और अभी केक नहीं कटा है। बर्थडे कल है, बर्थडे आज नहीं है। तो ये हम यहाँ पे सबके सब बैठे हुए हैं और ये जो भी क्या कहते हैं आग, यही बर्थडे गर्ल। यहाँ पे हम लाए हैं थोड़े बहुत खाने के लिए चने, गुड़ और केक और फिर मूंगफलियाँ। और बैठी है यहाँ घर की बुक्कड़। ये क्या करते अभी मौसी प्ले करेगी जब घूमना ना। दो ही चार बच्चे हैं। ठीक ठीक गुड, ऐसे ही बैठना। घूमते के निशाने हूँ मैं मारती खुद, ज्यादा तू उम्मीद मत रख सोने, ज्यादा तू उम्मीद मत